राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के आदेशानुसार तथा अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जोधपुर महानगर के निर्देशानुसार जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जोधपुर महानगर के सचिव व अतिरिक्त जिला एवं सेशन न्यायाधीश सुरेंद्र सिंह सांधु द्वारा सोमवार 19 जून को केंद्रीय कारागृह जोधपुर का साप्ताहिक निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान सांधु ने जेल में साफ सफाई व अन्य व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उन्होंने बंदियों से संवाद कर उनके द्वारा की गई अपील के संबंध में हुई कार्यवाही के बारे में जानकारी ली तथा जिन बंदियों के द्वारा अब तक अपील नहीं की गई उनकी अपील करवाने के लिए आवश्यक कार्यवाही करवाई।